हाँ जी बेटा जी पबजी बंद क्यों की है गेम की क्या लगता किदा दा लग रहा तन्नू मेरा भाई खेलता था और मैं भी खेलती थी और पबजी बैन हो चुकी है अब नहीं खेल पा रही रात को आपने खाना खाया जब आपकी गेम बंद होगी नहीं क्योंकि मैं आराम से खेल रहा था खाने वाला था मैं काफी एकदम से सैड सा हो गया था मेरी फेवरेट गेम चले गया तो मैं ऐसे ही सो गया इस गेम को प्लीज ऑन कर दो जो गेमर्स नो मिलता सी 1-1 lakh अर्निंग होती है उन्होंने महीने की उन्होंने बहुत तंगी है ते जो वधिया गेम सी हाडा टाइम पास हो रहा सी कर्फ्यूज ते इस करके तो कंटिन्यू कर रहे हैं इन्हां नूं मोदी सरकार एकदम से नहीं करनी चाहिए थी थोड़ा नोटिस कर दे सकते थे ताकि थोड़ा बच्चों को हो जाए उन्होंने एकदम से कुछ कर दिया है जिससे बैन हो गया गेम ਵੇਖਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਰਸ਼ਕੋ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸਰਹੱਦੀ ਤਹਿਸੀਲੇ ਨਾਲਾ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਦੇਰ ਰਾਤ ਪੰਜਾਬ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਸੈਂਟਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਗਿਆ ਜਿਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ 59 ਐਪ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸੀ ਉਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਹੀ 118 ਐਪ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਚਾਈਨਸ ਐਪ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਰਾਤ ਦੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਸਰਹੱਦੀ ਤਹਿਸੀਲ ਇਨਾਲਾ ਦੇ ਕੁਛ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚੇ ਰਾਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚਾਈਨਾ ਐਪ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪਬਜੀ ਗੇਮ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਗੇਮ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਆਣੇ ਵੀ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਜੂਕੇਟਡ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਪਾਗਲ ਹੋਏ ਪਏ ਸੀ ਇਹ ਗੇਮ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਉਹ ਬੱਚੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਉਹ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਬੇਟਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ ਅਦਿੱਤਿਆ ਸ਼ਰਮਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਪਬਜੀ ਗੇਮ ਰਾਤ ਦੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆ ਸਾਡੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਜੋ ਮਾਰੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਇੱਕਦਮ ਸੇ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਡਿਸੀਜਨ ਲੈ ਲਿਆ ਕੁਛ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਲਿਆ ਹੋਗਾ ਪਰ ਕਾਫੀ ਬੁਰਾ ਵੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਫੇਵਰੇਟ ਗੇਮ ਤੀ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਖੇਲਤਾ ਥਾ ਜੈਸੇ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕਡਾਊਨ ਹੁਆ ਹੈ ਦੋਸਤੋਂ ਸੇ ਹਮ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਪਾਤੇ ਥੇ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਇਹ ਇੱਕ ਜ਼ਰੀਆ ਬਣਾ ਹੁਆ ਥਾ ਜਿਸਸੇ ਹਮ ਦੋਸਤੋਂ ਸੇ ਮਿਲ ਪਾਤੇ ਥੇ ਖੇਲ ਪਾਤੇ ਥੇ ਸਾਥ ਮੇਂ ਔਰ ਮੇਰੀ ਕਾਫੀ ਅੱਛੀ ਰੈਂਕ ਵੀ ਬਣ ਗਈ ਥੀ ਮੈਨੇ ਰੋਇਲ ਪਾਸ ਲਿਆ ਥਾ ਆਪਣੇ ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਕੋ ਬੋਲ ਕੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇੱਕਦਮ ਸੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਮੈਂ ਰਾਤ ਕੋ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਕੇ ਸਾਥ ਖੇਲ ਹੀ ਰਹਾ ਥਾ ਤਭੀ ਮੇਰੇ ਕੋ ਇੱਕਦਮ ਸੇ ਨੋਟਿਸ ਆਇਆ ਦਿਸ ਗੇਮ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਅਵੇਲੇਬਲ ਇਨ ਯੋਰ ਕੰਟਰੀ ਨਾਉ ਤੋ ਮੈਂ ਇੱਕਦਮ ਸੇ ਬਹੁਤ ਸੈਡ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਨੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਟਿਊਬ ਪੇ ਸਰਚ ਕੀਆ ਕਿ ਕਿਆ ਹੁਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਮੇਰੇ ਕੋ ਪਤਾ ਚਲਾ ਇਹ ਗੇਮ ਬੈਨ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਇੰਡੀਆ ਮੇਂ ਇਹ ਫਿਨਿਸ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਕਾਫੀ ਬੁਰਾ ਲਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਇੱਕਦਮ ਸੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਥੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਨੋਟਿਸ ਕਰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਥੇ ਤਾਂ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕਦਮ ਸੇ ਕੁਛ ਕਰ ਦਿਆ ਜਿਸ ਸੇ ਬੈਨ ਹੋ ਗਿਆ ਗੇਮ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਰਾਤ ਕੋ ਆਪਨੇ ਖਾਣਾ ਖਾਇਆ ਜਬ ਆਪਕੀ ਗੇਮ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ नहीं क्योंकि मैं आराम से खेल रहा था खाने वाला था मैं काफ़ी एकदम से सैड सा हो गया था मेरी फेवरेट गेम चले गया तो मैं ऐसे ही सो गया तो अभी क्या मांग करते हो आप मोदी जी से मैं चाहता हूँ प्लीज़ इस गेम को वापस अनबैन कर दो काफ़ी फेवरेट गेम है अगर आपको इतनी प्रॉब्लम लग रही तो थोड़ा आप सेटिंग्स अपने हिसाब से कर सकते हो पर प्लीज़ इस गेम को अनबैन कर दो और ताकि बच्चे खेल सके क्योंकि लॉकडाउन में दोस्तों से मिलने का यही एक जरिया था ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਬੱਚੇ ਬੜੇ ਸੈਡ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਗੇਮ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਪਬਜੀ ਨਾਲ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਮਾ ਨਾਲ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪਬਜੀ ਗੇਮ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਫੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਗੇਮ ਚੱਲਣ ਨਾਲ ਇਸ ਗੇਮ ਦੇ ਬੰਦ ਹੋਣ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਔਰ ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਲਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸਟੱਡੀ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਭਾਰੀ ਇਫੈਕਟ ਪੈਣ ਦਿਆ ਸੀਗਾ ਇਹ ਬੱਚੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਪਬਜੀ ਔਰ ਇਹ ਆਪਣੀਆਂ ਸਟੱਡੀ ਵੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਟ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਦੇ ਚੈਪਟਰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਰੈਂਕ ਮਿਲਦੇ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਇੱਕ ਸਟੱਡੀ ਬਹੁਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਿੱਛੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਡਾਊਨ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਇਹ ਸਟੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜੇ ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਕੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰਾਹਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੇ ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਦੂਰ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਸਟੱਡੀ 'ਤੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਟ ਕਰ ਪਾਣਗੇ ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕਦਮ ਜਿਹੜੇ 118 ਐਪ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਐਜ਼ ਏ ਜੇ ਜਿਹੜੀ ਯੂਥ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗਲਤ ਰਾਹ 'ਤੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਈਸਾਈਟ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਇਫੈਕਟ ਪੈ ਰਿਹਾ ਸੀ ਔਰ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਦੋਂ ਪਬਜੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਸ 'ਤੇ ਯੂਟਿਊਬ ਜੇ ਉਹ ਚਲਦਾ ਥਾ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸੀਜ਼ਨ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਹਾਂਜੀ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜੀ ਪਬਜੀ ਬੰਦ ਕਿਉਂ ਗਈ ਹੈ ਗੇਮ ਕੀ ਕਿਆ ਲੱਗਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਖੇਲਦਾ ਥਾ ਔਰ ਮੈਂ ਵੀ ਖੇਲਦੀ ਸੀ ਔਰ ਪਬਜੀ ਬੈਨ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਬ ਨਹੀਂ ਖੇਲ ਪਾ ਰਹੀ
अभी आप मोदी जी ने बंद किया है, अभी मोदी जी से क्या कहना चाहते हो आप प्राइम मिनिस्टर जी को? मैं कहती हूँ इस गेम को प्लीज ऑन कर दो। नहीं, आपको लगता नहीं कि आपकी जो पढ़ाई में फर्क पड़ रहा है, आप पढ़ नहीं रहे इस गेम के चलते? मैं स्टडी करती हूँ साथ। ओके, तुम वेख रहे हो कि बच्चे जोड़े बड़े टेंस ने इस चीज़ को लैके, असं होर भी पेरेंट्स से बच्चों नाल गल करांगे कि वो बच्चे किदां दा महसूस कर रहे हैं, पुछदे आ भी किदां दा महसूस कर रहे हैं। हाँ जी बेटा, की नाम है तुहाडा? इशमीत कौर। तो बेटा जिवें देख रहे हो कि रात की पबजी सरकार वालों बंद कर दी गई है, तुहानू किदां दा लग रहा? बहुत माड़ा लग रहा है, इस नाल आपां बहुत माड़ा लग रहा क्योंकि इस नाल आपां फ्रेंड्स नू मिल सकते हाँ, लॉकडाउन हो गया बड़े चिर दे बाहर नहीं निकलन दे, कोरोना दे कारण डर दे कारण आपां बाहर नहीं निकलते पे, तो तद करके फ्रेंड्स नाल थोड़ी गल्लां बातें कर लीदियां होंदियां सी, थोड़ी मीनस लैवल ते बड़े लैवल ते पहुँच गए हाँ। नाले आ पबजी कला लैवल यही एक ऐप नहीं है कि जिन्ना आप मीनस साढ़े वास्ते नहीं चंगा, कई बड़े ऐप है जो साढ़े वास्ते नहीं चंगे, तो पबजी वास्ते मैं वैसे पबजी साडा टाइम पास भी कर सकती जिस तरह हम लॉकडाउन या स्टडी तो हम चलन नहीं दी घट चलन दी आ, तो थोड़ा पबजी के नाल आप अपना माइंड भी फ्रैश कर सकते हाँ, थोड़ा जहा मीनस कि अपने फ्रेंड्स ना बड़ा वधिया खेड सकते हाँ, मैं बड़ा कुछ कर सकते हैं पबजी के नाल। नहीं बच्चे, तुम्हें लगता नहीं महसूस नहीं होंगे भी पबजी जो नुकसानदेह भी है, थोड़ी स्टडी से भी फर्क पैंता है? हाँ जी, थोड़ा स्टडी से फर्क पैंता पर आप टाइम के मुताबिक ही करते हैं, जिन्ना तेरा जिन्ना जे साढ़े पेरेंट्स कहते हैं उन्हें ही आप खेडते हैं, तो मतलब मीनस मज़ा आता गेम खेडन का, थोड़ा जहा टाइम पास हों, तो स्टडी भी कर लीजिए नाल ही, स्टडी भी स्टडी वास्ते भी थोड़ा टाइम देता है, पबजी वास्ते भी थोड़ा टाइम देता है। पर अज मोदी साहब नूं की कहना चाहुंदे हो जिन्हां ने अज बंद कर दित्ती है सड़ी साहब पबजी? वैसे तो बंद नहीं करनी चाहिए कि कोई जां ते फिर उन्हां दा होगा कोई डिसीजन, जां चंगे वास्ते होगा जां ते बुरे वास्ते होगा, तो बट उन्हां नूं नहीं करनी चाहिए, मेरे अकॉर्डिंग तो नहीं करनी चाहिए थोड़ा, क्योंकि साडे मीनस साडे वास्ते जो माइंड फ्रैश करना होंदा वो फिर किस तरह करांगे, अपने फ्रेंड्स नाल गल्लां किंज करांगे, तो मतलब किस तरह मिलांगे, हुण ते कहर भी शायद थोड़ा जिहा वधन लग पिया आ, तो किस तरह करांगे आपां फिर सर? तुसीं वेख रहे हो कि बच्चे सारे परेशान ने, असीं होर भी बच्चों नाल गल करते हैं, आ जाओ तुहानूं कुछ होर बच्चों नाल मिलाउंदे हां जिहड़े कि पबजी के बड़े वड्डे फैन तो शौकीन ने, असीं उन्हां नाल गल करांगे। हाँ जी बेटा, की नाम तुहाडा जी? रबनोर सिंह। अच्छा, तुसीं रोज़ पबजी खेडदे हो, तो अज जिदा मैसेज आया रात का कि पबजी बंद हो रही है, तुसीं किदां दा महसूस कर रहे हो? फीलिंग तो सही नहीं है क्योंकि जो गेमरस नूं मिलदा सी 1-1 lakh अर्निंग आउंदी उन्हां दी महीने दी, उन्हां दी बहुत तंगी आ, तो जो वधिया गेम सी साडा टाइम पास हो रहा सी करफ्यू च, तो इस करके तो कंटिन्यू कर रहे हैं इन्हां नूं मोदी सरकार। तो इस सरकार नूं की कहना चाहुंदे हो जिहड़ी सरकार ने जिहड़ी बंद की हुई है? क्योंकि बाकी गेम्स भी है, इस ना नहीं वड्डी गल भी नहीं हैगी, बस चाइना ना हटा देना अपना टेंशन वाला, बाकी सारा गेम साउथ कोरिया दिया, इन्हें कोई नुकसान भी नहीं है। बच्चे कह रहे हैं कि इतना कोई नुकसान भी नहीं हैगा, पर अपन उन्होंने नाल हो रही उन्होंने फैमिली हैगी, अपन उन्होंने गल करांगे। हाँ जी, ये तुहाडे ब्रदर जिहड़े गेम खेडते हैं, तुहानू किदां दा लग रहा है कि सरकार दा किदां दा फैसला, वधिया फैसला गेम बंद करना, किदां दा फैसला? गवर्नमेंट दा बहुत वधिया फैसला हैगा कि जिहड़ी उन्होंने गेम बंद की, क्योंकि जो आप पढ़े सी सारे टाइम तो इदा दी कोई गेम नहीं सी हुंदी, आप अपना प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट करके अपना सारा टाइम जिहड़ा आप पढ़ाई दे विच यूटीलाइज करदे सी, बट हुण कुछ टाइम पहला आप वेखदे हां कि बहुत सारी इदा दी गेम्स आ गई जिहदे करके एक तो बहुत टाइम वेस्ट हो रहा है, दूसरा बच्चों का जिहड़ा माइंड आ स्टडी नूं छड्ड के अपना गेम्स वल ज़्यादा वो उन्होंने झुकाव हो रहा। गेम्स ना इदा कि अजक कोविड-19 के टाइम जी पढ़ाई है सारी ऑनलाइन हो रही है, कई पेरेंट्स तो बिल्कुल भी नहीं पढ़े लिखे हुए है, अनएजुकेटड कई पेरेंट्स है, बच्चे उन्होंने बेवकूफ बना रहे अपना जरा उन्होंने होमवर्क की आड़ के ज़्यादा टाइम अपना गेम्स के लगा रहे। आप पिछले जी एग्जाम्पल भी देखी सी कि एक बच्चे ने अपना घर 16 lakh rupees इदा ही वेस्ट कर दिया पबजी के, इस करके गवर्नमेंट ने बहुत वधिया फैसला लिया। मैं हुण बच्चों बस यही कहना चाहवागी कि अपने जो प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट करन, कोई गेम्स ना खेडन, इदा दिया बच्चे 6-7 घंटे गेम्स खेड के अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं और बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अपना गेम बहुत वधिया फैसला होया कि जिहड़ा पबजी के नाल होर 118 ऐप्स बंद हुई है, एक तो यह है कि इंडिया का पैसा बचेगा, दूसरा जिहड़ा चाइना ते कोरिया नूं पैसा जांदा सी वो सारा बचेगा, अपना इकोनॉमिक डिवेलप होएगी, साथ इहदे नाल नाल ही जिहड़े बच्चे जो अपना टाइम प्रॉपर अपना पढ़ाई दे विच लगान, क्योंकि स्टडी तो बिना तो कुछ भी नहीं है, तो जिहड़ा टाइम आ इन्ना ज़्यादा गेम्स विच ना करन। मैं तो कहां मैं तो गवर्नमेंट नूं यही अपील करना चाहवागी कि कभी भी हुण इहो जिहे जिहड़े गेम्स हैगी आ कभी भी ना वापस आन। तुसीं वेख रहे हो कि कुछ लोगों का जिहड़ा बच्चों की जिथे परेशानी देख रहे थे कि बच्चे बड़े परेशान ने, पर
कुछ जेड़े लोग ने कुछ पेरेंट्स ने कुछ फैमिली मैंबरस ने इस चीज़ बहुत कुछ ने कि जेडे योजे ऐप बंद होंगे ने बच्चों की लाइफ जी बन सकती है क्योंकि बच्चों का ध्यान जोड़ा गेमों वाल ज़्यादा तो पढ़ाई वेट घट से पर इस ऐप खत्म होने के ही जोड़े बच्चे वधिया पढ़ाई कर सकते हैं कुछ जोड़ा साढ़े इंडिया का पैसा जोड़े बहर के देशों में जा रहा है गेम के थ्रू वो भी जोड़ा वा पैसा सेव हो सकता है। तुम जुड़े रहो इदा ही प्राइम मुद्दे के नवी तो नवी अपडेट देते रहेंगे। कैमरामैन अजय दिनला तो जगजीत सिंह की रिपोर्ट।